क्या खर्राटा लेना एक सिंपल आदत है या हेल्थ रिस्क? खर्राटा लेना सिर्फ एक हैबिट नहीं बल्कि ये एक सीरियस हेल्थ इशू है। स्नोरिंग तब होती है जब सोते वक्त अपर एयरवे पार्शियली नैरो हो जाता है, जिसकी वजह से एयर फ्लो वाइब्रेट करता है। कभी कभी स्नोरिंग हार्मलेस हो सकती है, लेकिन लाउड और रेगुलर खर्राटे लेना ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया का साइन भी हो सकता है। इन कंडीशन में ब्रीदिंग शॉर्ट टाइम के लिए रिपीटेडली रुक जाती है, जिससे ऑक्सीजन लेवल ड्रॉप हो जाता है और बॉडी प्रॉपर रेस्ट नहीं ले पाती। कुछ केसेस में इससे डे टाइम फटीग, हेडेक और कंसंट्रेशन प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए खर्राटे लेने की आदत को सिर्फ आदत समझना सही नहीं है।